With the rain comes the wicket at the very first ball, that too. UV Rangers getting a breakthrough. It's a heavy downpour, look at that. And heads off to the organizers of UV Rangers. It's a rainy cricket tournament, a hard tennis ball. Sunny Kanikar, my favorite. One of my favorites, Sunny Kanikar, this time with a cap. Red cap signals the sign of danger to UV Rangers. And he is capable of sustaining the bowling pressure of... इनको देखकर ना नदी मुझे डैनियल वेटोरी की याद आती है. चश्मा लगाकर खेलने वाला खिलाड़ी था और वैसे ये खिलाड़ी है. प्रतिभा भरपूर है, नाम इनका बहुत बार हम सुन चुके हैं आपके मुंह से, और आपके चहेते खिलाड़ी ऐसे ही नहीं बनते कोई. Absolutely, Jay Bhosle and Sunny Kanikar is a very good and a promising youngster. You keep him anywhere, he's a wicket keeper, come batsman. But even he fails, and he got one of the best catch of the tournament. To his credit, he comes out at number three, that is one down batsman. Sameer Thakur will be happy and will be continuing his good attack. Oh, good swing of the bat. The ball is sailing. This time it's going all the way. The ball will be stopped by the fielder. Didn't quite hit it with a ferocious strength, but we'll still get a couple of runs here for him. Sitesh. And Sitesh is the guy who was playing the scoop so well. I recognize him with this t-shirt, jersey number 16. Sitesh, amazing talent from MLT Sanklim. Going reverse and swing of the bat. Look at the connection. The eye-hand coordination waiting is the call. Quickly sending back to his crease. Oh, that would have been a touch and go if the ball had to hit the stumps. Excellent fielding there from Rohan Salgaonkar. This time he's not umpiring, but he's a fielder. Don't mistake him for umpire. Rohan Salgaonkar, good looking shot, but straight to the fielder in the mid-wicket region from Sitesh. The fight for the position in the semi-final is on. Today all the 8 teams of quarterfinals are battling against each other. Good team to watch is Raigad from Maharashtra. Another good team is Dhiraj 11, which has the king of tennis, Krishna Satpute. Good looking chat. Look at that, inside out. MS Dhoni, kind of a helicopter shot from Sunny Kanikar, but straight to the fielder. Excellent fielding from Punko. Punaji Kalangutkar, very big name when it comes to the Goan cricket. Sanam Salgaonkar, and Punaji's home ground is this ground. Going big shot this time. Up and above the head of Punko. The ball races away to the boundary. What an excellent shot from Sunny Kanikar. Very ambitious batsman. And he knows exactly where to place the ball, and he places so beautifully and gets that boundary. This is good combination, and I think it's end of the first over from Sameer Thakur. There are two Thakurs who are bowlers, Sandesh Thakur, Sameer Thakur, not the Thakur of Shole. Thakur ke pas do aadmi the, Jay, ab khud Jay Bhosle hain. Jay ha, aur Veeru. Veeru to aaya nahi hai bhai. लेकिन बात अगर कर की जाए इन दो ठाकुरों की, तो इनको अक्सर हम कहा करते हैं ठाकुरों की गेंदबाजी, और माना जाता है कंजूस गेंदबाजी, कसावट भरी गेंदबाजी के लिए ये दोनों गेंदबाज जाने जाते हैं. Absolutely, and Sandesh Thakur now takes the ball and into the bowling attack. I wonder why he didn't bowl in the very first match when Sandesh Thakur is a big name when it comes to the bowling attack in tennis ball. Every time I see his post on the Facebook page. Every Sunday, every Saturday, he's with the trophy. Oh, beautiful delivery. That was a slow one, but excellent line in length. Little bit of a spin on that. Look at that beauty from Sandesh Thakur. And this is the reason why every Sunday that he holds the trophies. Sometimes man of the match, sometimes best bowler, sometimes man of the series. Good looking shot. But there is a fielder. That will be a wicket for Sandesh Thakur.
Look at that, he's not enjoying that wicket. He says it's just a peanuts. I'm used to take this kind of wickets very early. This is good thinking from the captain of UV Rangers, Rohan Salgaonkar. Here comes the Sankalpa. And Sankalpa means aim and the mission. He will be संकल्प करना है कि मुझे मैदान के ऊपर टिके रहना है, अपनी टीम की लड़खड़ाती हुई पारी को संभालना, एक सम्मानजनक टोटल जो है खड़ा करना है। और बात करना चाहूँगा ऐसा जो कि हम महाराष्ट्र के बड़े बड़े सितारे टेनिस बॉल में देखा करते हैं, पहले तो श्रेय हम दे दिया करते थे पहली बार किरण खटकर को, और उसके बाद अगर इन खिलाड़ियों को कोई इकट्ठा कर कर लेकर आता है तो उसका श्रेय अफजल को जाता है भाई। एब्सोल्युटली जय भोसले, व्हेनेवर देयर इज अ नेम ऑफ शिवाजी देयर इज अफजल, and even in the Raigad team there is Afzal. So Sandesh Thakur continues his bowling, this time to Sunny Kanekar. Here comes the delivery, shot of length delivery, but the ball is slightly in the leg side. That could be, should be and must be wide, and yes it is. The signal coming out from umpire Sunil. Sachit Sawant is in the square leg. And wanted to hit but not getting in the line and playing Sankalpa. I'm not sure whether he got off the mark or maybe it's a leg by or by. But this is a single to add to the total. With this single, the score moves up to 10. So the score moving on a double figure, and another single coming out from Sunny Kanekar. This is the very second over in progress, and what an bowling performance from Sandesh Thakur. As there are two brothers, Akmal for Pakistan, Pathan for India, Mike Hussey brothers for Australia, War brothers for Australia, Flower brothers for Zimbabwe, O'Brien brothers for Ireland, Bravo brothers for West Indies. Here comes the shot. What a hit from Sankalp. As I told you, he's a good hitter of the ball. And one example is right in front of us. Nice and straight down the ground. Up and over. One bounce into the Banjara Basti. Lucky the shots are not in the night time. That will be a disturbance for them. Sankalp is once again on a mission for sure. He will go over hammer and tong. He will go after the bowler. He will not see who's the bowler, where he bowls, what kind of a length he maintains, but he will go bang. That is the batting of Sankalp. Once again the ball is in there. This is the ability to take that catch. What an excellent effort. The ball is on the carpet, but in the meantime two runs in between, running between the wickets is excellent. They are running like Arabian horse. Sunny Kanekar, no sign of tiredness, no sign of exhaustion, no sign of deep breaths after the completion of two overs. 17-4-1, change in the commentary over to 4-2. After the completion of two overs, score is 17-4-2, change in the commentary. Jay Bhosle. Dhanyawad Nadeem, आपके साथ बैठकर कमेंट्री करने में और भी मजा आता है। और मेरे साथ है अब तुषार नाइक, जो भी अंग्रेजी में बहुत ही शानदार विवरण देते हैं, और हमारे एक बम्बई से आए हुए दोस्त जो कि चिराग मेहर, बहुत ही बढ़िया विवरण देते हैं। हम तो सिर्फ टूटा फूटा देते, लेकिन वो तो पूरा अच्छा ही विवरण देते हैं भाई। दो रन का खेल समाप्त हो चुका है और रन संख्या जो है 17 रन दो विकेट के नुकसान पर। तीन ओवरों का खेल अभी भी बाकी है, और अगर बात की जाए एमएलटी की तो उनको 50 का आंकड़ा पार करना है, और दूसरी अगर बात की जाए सामने वाले यूवी रेंजर्स को तो पिछली हार को भूलकर इस मुकाबले में कसौट भरी गेंदबाजी और जज्बे के साथ उतरना है, और वही करते हुए नजर आए। दो ओवरों का खेल समाप्त, समीर फिर एक बार निकले, इस बार सीधा खेलाल लॉन्ग ऑफ की दिशा में, वहां पर मनोज नार्वेकर गेंद की ऊपर आए, वन बाउंस उनके हाथ में चले गए, एक रन काने करके खाते में और जोड़ता हुआ रन संख्या पहुंची 18 रन के ऊपर। दो विकेट गंवाने के बाद ये साझेदारी पनपती हुई नजर आ रही है। समीर ठाकुर की अगर बात की जाए तो निश्चित रूप से एक प्रोफेशनल खिलाड़ी के हैसियत से जाना जाता है बड़े बड़े प्रतियोगिता में। वही समीर ठाकुर गेंदबाजी के लिए फिर एक बार आड़े बल्ले के साथ खेलने की कोशिश, स्क्वायर लेग के बगल में से, स्क्वायर लेग अंपायर के बगल में से एक रन के लिए गेंद, बंटी पटेल जब तक गेंद के ऊपर जाए थ्रो करे,
और एक रन के साथ रन संख्या जो कि 19 के ऊपर, दो विकेट गंवाने के बाद। यूवी रेंजर्स की अगर बात की जाए, बड़े बड़े नाम उनके खेमे मौजूद, जिसको मिलते हैं सामने वाले खिलाड़ियों को देखकर खुशी, वो है एजाज कुरैशी विकेटों के सामने। और सामने गेंदबाजी के लिए समीर ठाकुर, आगे जाकर खेला हवा में, आसमान को छूती हुई गेंद जा रही है, सीमा रे के पार, सनसनाता दंदनाता छक्का, काले करके बल्ले से निकलता हुआ, बेहतर स्ट्रोक, लाजवाब स्ट्रोक। आगे जाकर पहला छक्का यहां पर इस पारी का, और छक्के के बदलत रन संख्या अब मात्र परावर्तित होते 25 रन, दो विकेट गंवाने के बाद। हाथ खोलने का मौका था, छोटी गेंद थी, परख लिया, और जानते थे ताकत अगर लगाई जाए, टाइमिंग सही, तो गेंद सीमा रेखा पार। समीर ठाकुर फिर एक बार निकले, फिर एक बार गेंद नीचे रहती हुई, मिश्रण कर दिया, चेंज ऑफ द स्पेस इसे कहा जाता है, और विकेट कीपर ने बाकी का काम पूरा कर दिया, रन लेने की शंका कोई नहीं थी वहीं पर। और बीच में जो कि ब्लैक डॉग वहां पर दिखते हुए, और अपने खिलाड़ियों का हौसला अफजाई करते हुए डगआउट में देखे एमएलटी के, समीर की अगली गेंद, फिर एक बार आगे निकले और ये आउट, ओ यूटी, चलिए पैवेलियन के गले, और एक विकेट का पतन, तीसरा विकेट गिरता हुआ, रन संख्या जो कि मात्र 25 रन के ऊपर, तीसरा ओवर प्रगति के ऊपर। हमारे बगल में बैठे हमारे ओलार स्कोरर आकाश, और उनका उनके पहले थे हमारे साथ मुन्ना, और जिस क्रिकेट को लगभग 200 देशों में देखा जाता है, वो बदला तो वेबसाइट के जरिए, और आशियाई देश की पहली वेबसाइट जो कि टेनिस बॉल के बनाई थी, जो कि करता धरता जिन्होंने अपनी सारी पूंजी उसमें लगाई थी, वो संतोष नानेकर, आज हमारा सौभाग्य उनके साथ बैठकर कमेंट्री करने का मौका, और साथ में यहाँ पर वीडियो चित्रण कर रहे हैं जो कि गौरव सावंत। और ये तो हमारे जो क्रिकेट लवर्स का जिनको कहा जाता है, हमारे मित्र है कि हमारे बगल में बैठे हैं जरूर, अंपायरिंग की भी वो अपनी मनीषा पूर्ण करते हुए इस प्रतियोगिता के दौरान। समीर ठाकुर अब बल्लेबाजी के लिए नानू, शॉर्ट ऑफ डिलीवरी, इस बार खेल दिया, क्या खिलाड़ी रोक पाएंगे, कितने रन यहाँ पर फिसले जरूर, इसलिए तो बारिश में कहा जाता है जहां चिकना है वहां टिकना वाला है भाई। एक रन और खाते में जुड़ा, एक रन के साथ रन संख्या 26 रन के ऊपर, बेहतरीन रेसलिंग कार, गेंद नहीं रुकती तो कार कहां से रुकेगी मैदान के ऊपर, और मुकम्मल शायद हुआ है तीसरा, तीन ओवरों का खेल समाप्त हो चुका है, 26 रन स्कोर बोर्ड के ऊपर, तीन विकेट गंवाने के बाद 12 गेंदों का खेल अभी भी है बाकी। और मैं तो चाहूंगा आप खाना खा के ताजे तवाने होके आए भाई तुषार जी, और अगले दो ओवर बीच बीच में मैं आपका साथ दूंगा जरूर, लेकिन कमेंट्री आप करी। बिल्कुल जय जी, काफी बढ़िया खाना मिलता है यहाँ, यहाँ गोवन में खाना और क्या बोलते है शबाब और शबाब का तो गोवा में जलवा ही होता है भाई, जैसे हम बोलते हैं सोने पे सुहागा, इसलिए तो सभी जो कि देश विदेशों से पर्यटक यहाँ पर आते हैं, क्योंकि गोवा इतना है ही बहुत ही सुंदर, और बिना मच्छी खाए तो खाना जमता भी नहीं है। जी हाँ, अगर मच्छी यहाँ पर अक्सर कहा जाता है, मेरे एक बुजुर्ग कमेंटेटर क्या करते थे, अगर मच्छी की सूंग मुर्दों के भी नाक के नजदीक ले जाए ना, मुर्दा उठकर खड़ा हो जाता है। Score moves on to 27 for the loss of 3 wickets at the end of 3.1 overs. So scoring almost at 9 runs per over, but 9 runs per over is under power as far as UV Rangers is concerned, because they have a strong batting lineup. This time trying to swing the ball, try to play the shot towards the backward point region as the fielders are inside the 30 yard circle, but failing to connect the ball, and the ball going straight to the keeper. Hussain, the bowler this time, driven straight over his head, but the fielder Punaji, well placed for that shot. Oh, another chance for an out, and cleaned him up. Right on the money, Punaji. Don't underestimate his arm, because you never know how quickly the ball will be released, and within fraction of seconds it will be in the hands of the bowler, and he will dislodge the ball. Tushar, yahan par wicket zarur gira hai.
और रन संख्या मात्र यहाँ पर है 28 रन, 4 विकेट के नुकसान पर। ये बहुत ही बढ़िया ऑर्गेनाइजर यहाँ पर किया गया है यूवी रेंजर्स की ओर से, और इनके आयोजकों का मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। और तुषार, आपने एक बात के ऊपर गौर नहीं फरमाया है, आपके बगल में सरपंच जी बैठे हैं अस्नोरा के, वो भी एक ऑलराउंडर खिलाड़ी है, इनके अगर फेसबुक के ऊपर आप जाओगे ना तो ट्रॉफी ट्रॉफी दिखेगी इनके हाथों के ऊपर। मुझे लगता था कि ये भी प्लेइंग 11 में होंगे, लेकिन इन्होंने कुछ सोचा होगा अपने मन में कि ये नहीं तो अभी तो वो खिलवाते हैं सामने वालों से। नो बॉल सिग्नल बाय द एम्पायर, इन द मीन टाइम द बॉल रेसिंग टुवर्ड्स द बाउंड्री, Sami Thakur failing to take the catch. जी हाँ, नो बॉल का मौका था और उसके ऊपर एक करारा प्रहार, 5 रन तो जरूर बनेगी इस गेंद के ऊपर, और इस 5 रन के साथ रन संख्या अब मात्र परावर्तित होते हुए 33 रन के ऊपर। और गेंदबाज जो के है हुसैन, अब फिर एक बार सामना करेंगे संकल्प, शॉर्ट आउट डिलीवरी, नो बॉल का इशारा, और लेकिन ये कैच आउट नहीं होगा, 2 रन और खाते में जुड़ेंगे, 2 रन के साथ रन संख्या अब मात्र परावर्तित होते हुए 35 रन के ऊपर। शायद यहां पर क्या कर रहे हैं पता नहीं चल रहा है, फ्रीड है और मौका तो जरूर मिल रहा है, दोबारा मौका मिलेगा यहां पर, इस बार खेला हवा में, कैच का मौका है लेकिन आउट तो नहीं होंगे क्योंकि फ्री हिट थी अगेन, और सीधा थ्रो जब तक आए एक ही रन के ऊपर, दोनों मौके गए जाया। तुषार, यहां पर दो बार फ्री हिट का मौका मिला था लेकिन दोनों बार मिले मात्र सिंगल। आपको अगर सोने पे सुहागा करना है तो फ्री हिट को सीधा स्टेडियम में ही मार देना चाहिए क्योंकि आप आउट भी नहीं हो सकते। और 36 रन बन चुके 36, दिस टाइम ही स्ट्राइक्स द बॉल राइट फ्रॉम द मिड ऑफ द मैट, lovely timing and placement and enough of power to, for the ball to be sailing into the crowd. ye hota hai tushar jab free hit thi gain bhi aur pitch thi lekin gain bahar nahi gayi aur ye gain dekhe zyada tez tarrar karne ki koshish off stump ke upar thi sirf balla lagaya aur gain goli ki raftar se seema rekha par. the faster you bowl the faster the ball will be dispatched into the crowd. again a lovely shot through the covers, Manoj the fielder, see the throw, how quick was the release, poor effort by Hussain, failing to collect the ball. तुषार, इतना लेजी नहीं होना चाहिए गेंदबाज को, आपने गेंदबाजी की है, आपको वहां पर जब तक गेंद समाप्त नहीं होती विकेटों के पास खड़ा रहकर गेंद को पकड़ने की भी जिम्मेदारी आपकी होती है, हर एक रन महत्वपूर्ण होता है और ऐसे क्रुशियल मुकाबले में ये रन तो महत्वपूर्ण होते हैं, इसके ऊपर हर एक खिलाड़ी का ध्यान होना बेहद जरूरी है भाई। और हर एक गेंदबाज यही सोचता है कि उनकी ओवर में जितने कम रन बन सके उतना बने, और अभी इनकी गलती से ही और एक रन का इजाफा हो गया उनके ही बॉलिंग अटैक में। जी ऐसा नहीं है, आपने गेंद डाली समाप्त नहीं, ओवर मुकम्मल और रन संख्या जो के पहुंचे है 44 रन, 44 रन यहां पर स्कोर बोर्ड के ऊपर, 4 ओवरों का खेल समाप्त हो चुका है, 44 रन यहाँ पर बन चुके हैं और अभी भी 6 गेंदों का खेल बाकी है, और यहाँ पर निश्चित रूप से 50 के अंदर अगर रोक पाते हैं तो शायद यहाँ पर निश्चित रूप से एक आसान मौका रहेगा, लेकिन उसके बाद 50 के ऊपर का टोटल बन गया ना तो एक मुकाबला अच्छा रहेगा, इसमें कोई दोहराव नहीं भाई। लेकिन ये तो रेनी क्रिकेट है, इसमें 50 रन भी ऐसे लगता है कि 80 रन की तरह है क्योंकि आउटफील्ड जो है वो पूरी गीली हो चुकी है, बॉल टाइमिंग किया तो भी एकदम रेस नहीं करेगा बाउंड्री के ऊपर। Abhishek Chaudhary will be bowling the final 6 balls. Sami Thakur on the boundary line. This time tried to swing the ball. Beaten. So dot ball to begin the over. What a dream start to the final over. A dot ball. So just 5 balls in the kitty now for the batsmen to swing their arms. This time dropping it short, Sami Thakur present on the final leg region, just a single. So 2 balls, 1 run, Sankalp on strike. He will be having a certain mission in his mind for these remaining 4 balls.
नो बॉल का इशारा अंपायर का आ चुका है, फ्री हिट यहां पर जरूर मिलेगी। दिस टाइम इट्स स्टॉपेज, इट विल टेक एजेस फॉर द बॉल टू कम अंडरनीथ, दिस टाइम फेलिंग टू लैच ऑन टू द कैच, इट वॉज द बॉलर्स कैच बट द बॉल इज वेरी स्लिपरी बिकॉज इट्स वेट, cannot grip the ball. And the ball slipping from the hands of the fielder is follow through. This time the ball just shooting like a bullet from the gun, like spitting cobra as it pitches on the turf. Another swing, another miss. So two back-to-back dot balls. The crowd shouting out from the background. Another shot, pitch tough. Ball skidding through. Hussein, the fielder. Two is the call. Just a single and a run out to finish off the innings. So at the end of five overs, the score moves on to 49-50, the target in 5 overs, 10 runs per over, the required run rate. पहले ही कहा था 5 ओवर में 50 के आसपास पहुंचेगा टोटल, और वहीं पर हुआ, 10 के औसत से रन बनाने पड़ेंगे, और बारिश भी रुकी है, और चिराग मेहर जब आते हैं ना तो बारिश भाई यहाँ पर चली आती है, मानो वो तानसेन की तरह यहाँ पर कॉमेंट्री किया करते है। और ये अभी जो सिचुएशन है ना प्रवीण, इसको देख कर आपको आपकी पुरानी याद आई होगी, मैं आपको वो बोलना नहीं चाहूंगा, लेकिन मुझे पता है कि एक टूर्नामेंट में आपका भी बिहेव ऐसा ही था, आप भी विकेटों के पीछे खड़े थे और मैं अंपायर था और आपने ऐसे ही चिल्ला चिल्ला कर कुछ कहा था, मुझे पता है। पुरानी यादा ताजे करते हुए जय भोसले, नदीम भी मुस्कुराते हुए, नदीम का पता है क्या क्या माहौल बन चुका है यहाँ पर, अब ऐसा सिचुएशन हो, ऐसी कमेंट्री हो तो मजा ही तो आएगा। एक बंबई से आए हुए मजदे हुए कमेंटेटर जो सऊदी में जाके आए, दुबई में जाके आए, कुंदापुर में जाके आए, उड़पी में जाके आए हुए, और हम तो भाई गोवा और सिंधुदुर्ग में ही कॉमेंट्री किया करते हैं, और उनके बीच में कॉमेंट्री करने का मौका मिलना भाई, यानी कि तो हमारी तो किस्मत चमक गई। बिल्कुल सही बोला आपने, चिराग को बोलने के लिए भी कुछ नहीं छोड़ा आपने, कल से तो कमेंट्री बॉक्स में एकदम शांतता जैसी छाई हुई थी, लेकिन जैसे ही आप पधारे बाहर आ गए, आप आए बाहर आई, वैसे तो बाहर पहले थी आपके पास, लेकिन उसको क्या बोलते पानी डालने की जरूरत थी वो मैंने डाला है, अब तो वो फूलता ही जाएगा, आगे चलता ही जाएगा भाई। लाला भाई को देखे यहाँ पर, लाला भाई के ऊपर सब फिदा है, उनके साथ तो फोटोग्राफी फोटो लेने के लिए तो सब तैयारी होते हैं, लाला भाई की तरफ से। आई वुड लाइक टू थैंक tenniscricket.in बिकॉज द मैचेस आर बीइंग टेलीकास्टेड लाइव ऑन यूट्यूब एंड द स्पेक्टेटर्स ऑल ओवर द वर्ल्ड वाइड कैन व्यू दिस मैच फ्रॉम ईच एंड एवरी कॉर्नर ऑफ द कंट्री एंड योर वॉइस रीचेस टू द स्पेक्टेटर्स दोज हू आर वॉचिंग लाइव ऑन फेसबुक एंड यूट्यूब, सो इट्स रियली अ न्यू एडवेंचर for the cricketing history, and this time tenniscricket.in in Goa. तुषार, हम अक्सर खिलाड़ियों की बात किया करते हैं, ऑर्गेनाइजरों की बात किया करते हैं, लेकिन इस the next match will be played between Goa Police versus Baigin Imbadeshwar. So requesting both the team captains to kindly report at the commentary box for the toss. Next match will be played between the Goa Police and Baigin Imbadeshwar, two gigantic team from Goa. अब तो मैं थोड़ा यहाँ पर इस चिराग आपके परमिशन हो तो दो रन का आपका, क्योंकि आपके कोटे का ओवर है तो शायद, क्योंकि बिन बुलाए मेहमान को आपकी परमिशन तो लेनी पड़ेगी, क्यों नदीम सही है ना?
धन्यवाद। ये हंसी मजाक का माहौल तो बना ही रहेगा, क्योंकि ऐसे जब मिल बैठेंगे चार यार तो शायद हंसी मजाक का माहौल बना। पांचवे यार तो हमारे मुस्कुराते रहते हैं। और हमारे बगल में बैठे हैं रोहन सालगा वगैरह के पिताजी, उनका भी मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, क्योंकि आपको देखकर कमेंट्री करने का मजा ही कुछ और आ जाता है, क्योंकि पुरानी यादों के ऊपर ही महल टिका होता है। तो ले चलते हैं मैदान के भीतर। टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का किया था फैसला यूवी रेंजर्स ने, और पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 5 ओवर में 49 रन बनाए, जीतने के लिए 50 रनों का लक्ष्य प्रति ओवर 10 के औसत से। और मैदान के भीतर जा चुके हैं जिनको मिलते है छक्के मारने के बाद खुशी, वो है एजाज कुरैशी स्ट्राइक के ऊपर और नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर मनोज नार्वेकर। और एमएलटी के समर्थक यहाँ पर अपने गेंदबाजों का हौसला बढ़ाते हुए, एजाज कुरैशी एंड मनोज नार्वेकर द टू स्वाशबकलिंग ओपनर्स, दे हैव बीन गिवन द लाइसेंस टू किल द बॉलर। जी हाँ, 25 अगस्त को गणपति बाप्पा आने वाले हैं, उससे पहले माहौल बनाने की कोशिश। स्ट्राइक के ऊपर एजाज कुरैशी, प्रदेश मरकेकर जस्ट अराइविंग इन, a warm welcome to him. He has come all the way from Panjim. He left his job a bit early to watch Krishna Satpude. He is always busy servicing the vehicles, but this time he has found the time to watch the match of his favorite hero Krishna Satpude, and this time off the mark with a single, Ejaz Qureshi. This brings the sixer king, what is known for, Manoj Narvekar. 50 is the target for the chasing team. एजाज कुरैशी ने खाते की शुरुआत की है और स्ट्राइक के ऊपर, जो कि गोवा राज्य का एक होनार खिलाड़ी जो कि विदेशों में अपने बल्ले के जलवे दिखा चुका है, वो मनोज नार्वेकर मैदान के भीतर यहां पर यूवी रेंजर्स के ओर से बल्लेबाजी करने के लिए। इस मुकाबले के दौरान उनको बल्लेबाजी करने, कृपया अंपायर से भी दरख्वास्त है और खिलाड़ियों से भी दरख्वास्त है, कृपया टाइम ना निकाले, समय बर्बाद ना करे, मुकाबले को शुरुआत की जाए, क्योंकि बहुत से मुकाबले होने बाकी है। मनोज नार्वेकर स्ट्राइक के ऊपर गेंदबाजी के लिए जो कि संकल्प, रिक्वेस्टिंग बाय गेनिंग वाडेश्वर कैप्टन टू काइंडली कम फॉर द टॉस। ये गेंद यहाँ पर अपील जरूर की जा रही है और अंपायर का वाइड का इशारा आता हुआ, वाइड जो के अतिरिक्त रन यहां पर खाते में जोड़ता हुआ। रिक्वेस्टिंग बाय गेनिंग वाडेश्वर कैप्टन टू प्लीज कम फॉर द टॉस। एम्पायर डिसीजन इज फाइनल डिसीजन। इफ यू वांट टू क्वारल और आर्ग्यू, यू कैन कम आउट ऑफ द ग्राउंड एंड आर्ग्यू विद द ऑर्गेनाइजर्स। एम्पायर डिसीजन इज फाइनल, नो मोर आर्ग्यूमेंट। अतिरिक्त रन के साथ रन संख्या में बदलाव, रन संख्या पहुंचे 2 रन। रिक्वेस्टिंग द कैप्टन ऑफ बायगनी वाडेश्वर साजू बॉन्ड टू प्लीज कम फॉर द टॉस, एज कैप्टन ऑफ गोवा पुलिस हैज ऑलरेडी अराइव्ड। सो फाइनल कॉल फॉर द टॉस टू बायगनी वाडेश्वर कैप्टन मनोज नार्वेकर। स्ट्राइक के ऊपर संकल्प गेंदबाजी के लिए, उल्टा डिलीवरी, हवाई फायर, तूफान मेल, मारा जा रहा फायर, सक्सेस। I said Manoj Narvekar is being given the license to kill the bowler and he has started the damage. Full toss delivery, yani ki mithai ka laddu muh ke samne rakho, sirf muh kholna tha aur usko nigalna tha. Chakke ke sath run sankhya pahunche 8 run. Manoj off the mark in style with that squash buckling six, scoring at a strike rate of 600 runs per 100 balls. Both the captains are out at the center. Saju Bond just arriving for the toss, requesting Rohan to please commence with the toss. Manoj Narvekar fir ek bar, aur pichle agar baat ki jaye Bhogeshwar maidan ke upar inka balla kaafi chala tha, wahi ballebazi karne ki koshish kar rahe is maidan ke upar is crucial muqable mein. Manoj Bhagwan strike, bandit shot, second six, back to back sixes, bang bang goes Manoj Narvekar. Manoj Narvekar ke balle se nikalta hua dusra chakka, mana jab tak main maidan ke upar hu match ko main jaldi samapt karne ki kshamta rakhta hu, kyon meri tareef commentary box se hoti hai ye dikhlata hua ye khiladi maidan ke bhitar. Tushar,
और इसी छक्कों की बारिश से बारिश भी आ गई है। जी हाँ, फूल खिले हैं, मौसम मौसम जो कि अगर बात की जाए बरसात भी आने की संभावना है। बरसात में खेलने का मजा ही कुछ अलग है। गोवा पुलिस है वन द टॉस इलेक्टेड टू फील्ड फर्स्ट, सो रिक्वेस्टिंग बाइगेनिम टीम टू काइंडली बी रेडी विद देयर बैट्समैन एज विल बी कमेंसिंग द मैच इन अ शॉर्ट व्हाइल आफ्टर दिस मैच। बूम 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 कर ऑलरेडी चार्ज्ड अप इन द डग आउट। संकल्प फिर एक बार निकले और सामना करेंगे मनन नार्वेकर। ऑफिस स्टंप के बाहर फिर एक बार अंपायर का वाइड का इशारा। अतिरिक्त रन के बदले रन संख्या में बदलाव, रन संख्या जो कि परावर्तित होते हुए 15 रन बगैर किसी नुकसान 50 रनों का पीछा करना है और बारिश मात्र धुआंधार, क्योंकि ऐसे ही ये मुकाबलों में देखने के लिए बारिश भी परेशान होती हुई नजर आ रही। तुषार जैसे ही दो चक्के जड़े मनोज ने इधर से आवाज आनी बंद हो गई। मनोज का खाली बल्ला बोलता है। संकल्प पटकी हुई गेंद, इस बार खेलना चाहते थे, चकमा देखकर गेंद चली गई विकेट कीपर के हाथ में बगैर किसी रन से बगैर किसी नुकसान से। बारिश आई है, हमने अक्सर देखा है तुषार कि बारिश के कारण मुकाबले वॉश आउट होते हुए, लेकिन इस बारिश में खेलने का मजा ही कुछ और आएगा। इधर तो गेम वॉश आउट नहीं होगा लेकिन प्लेयर जरूर वॉश आउट हो जाएंगे। हाँ, गेंदबाज को काफी तकलीफ का सामना करना पड़ेगा और जो कि खुद की जगह के ऊपर खिलाड़ियों को देखकर थोड़ा कुत्ता भी परेशान हो चुका है भाई। और मैदान के साथ कमेंट्री बॉक्स भी खचाखच दर्शकों से भरा हुआ। फिर एक बार इस बार खेला हुआ स्टेक ऑफ कवर डाइव, यहाँ पर एक रन भरेगा, दूसरे के लिए पलटना चाहते थे लेकिन एजाज ने मना कर दिया। एक ही रन मिलेगा, एक रन के साथ रन संख्या अब मात्र परावर्तित होते हुए 16 रन के ऊपर। पहला ओवर काफी महंगा ओवर साबित होता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि 50 रन बनाना 5 ओवर में उतना तो मुश्किल नहीं लग रहा था, लेकिन इस तरह की अगर गेंदबाजी हुई ना तो शायद ये 4 ओवर में मुकाबला समाप्त होने की संभावना है भाई। लेकिन अभी बारिश ने अपना नजारा बदल दिया है। बहुत ही कठिनाई हो रही है मनोज को भी, शूलेसिस बांधने पड़ते हैं बार बार। गेंदबाजों के साथ साथ बल्लेबाजों को भी बल्ला पकड़ने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और निश्चित रूप से बारिश में खेलने का मजा ही कुछ और है। इसको लगा डाला तो लाइव झींगा लाला। गेंद अंदर, दंडी बार, यू मिस मी, आई हेट यू, चलिए पहले इनके गले, पहले विकेट का हो चुका है पतन। फर्स्ट नेल इन द कॉफिन फॉर द MLT, Ejaz Qureshi being dismissed. तुषार क्या कहेंगे, क्योंकि इजाज कुरैशी के ऊपर सबकी निगाहें थी लेकिन खेला दूसरा कोई और। अक्सर ये हो जाता है, अक्सर क्रिकेट में भाई नाम किसी और का बना दिया जाता है लेकिन खेल कर कोई और चला जाता है। ऐसे बोलते हैं कि नाम बड़े और दर्शन छोटे, वैसा ही कुछ हमको देखने को मिला। एक ओवर का खेल समाप्त हो चुका है, 16 रन स्कोरबोर्ड के ऊपर, 24 गेंदों का खेल अभी भी बाकी है और 34 रनों की और दरकार है जीतने के लिए। 24 गेंदे और 34 रन, 24 बॉल्स 34 रन इज द रिक्वायर्ड रन। देयर इज अनदर टूर्नामेंट कमिंग आउट ऑफ हैंडसम प्राइज मनी ऑफ 50,000 ऑर्गेनाइज बाय सिलेक्टेड 11 अस्नोरा। और हमारे कोई कुछ मित्र है हमारे बगल में दाहिने ओर, आज का बारिश का मौसम तो मानो यहाँ पर खिलखिला है भाई। और ऐसा सिचुएशन में ऐसा इस तरह से माहौल बनाना कोई इनसे सीखे, वो मौसम का पूरा लुप्त उठा दे हुए। मनोज ऑल सेट टू हैव अ गो एट दिस बॉल।
The rain seems to have dried up. It seems like as if we are in the Amboli Ghat. जी हाँ, ये तो waterfall जैसा. इस बार खेलना चाहते थे, चकमा दिया, गेंद अस्तम के काफी बाहर, white. पीछा करना चाहते थे, लेकिन गेंद काफी बाहर थी. गेंदबाजी के लिए नानू और सामना करेंगे मनोज नार्वेकर. अच्छी गेंद, कलाई के सारे खेलना चाहते थे, कहीं गेंद चली गई, कहीं एक रन और खाते में जुड़ेगा और एक रन के साथ रन संख्या 18 रन के ऊपर, 32 रनों की और आवश्यकता है. The batsman seems to be rotating the strike and keeping the runs moving for the UV Rangers. That's the sensible batting. ये देखिए, ये इसे कहते हैं बारिश में खेलना, इसे कहते हैं रेनी क्रिकेट. गेंद कहीं, बल्ला कहीं, बल्लेबाज कहीं. ऐसे हमको देखने को मिला था महेंद्र सिंह धोनी का बल्ला छूट गया था उससे हाथ में, ब्रेटली थे बॉलर. और यहाँ पर ये रेनी क्रिकेट में इस तरह से, मैंने पहले कहा था, बल्लेबाज को भी तकलीफों का सामना करना पड़ता है. अभी जो कि स्ट्राइक के ऊपर है, 18 रन स्कोर बोर्ड के ऊपर जीतने के लिए और 32 रनों की आवश्यकता है. सामना करेंगे अभी रिवर्सिव का प्रयास, इस बार चकमा दिया, फिसले वहां पर, काफी फिसलन हो चुकी है मैदान के ऊपर, क्रीज के ऊपर. इसलिए तो मैं अक्सर कहा करता हूं, जहां चिकना है वहां टिकना वाला है. द प्लेयर शुड बी ट्राइंग टू टेक सिंगल्स, प्ले ईच एंड एवरी बोर्ड, अवॉइड एज मैनी डॉट बॉल एज पॉसिबल. विथ एवरी डॉट बॉल द रिक्वायर्ड रन रेट विल बी क्रीपिंग अप. अभी इसे बेच, निश्चित रूप से गेंदबाज, बेहतरीन गेंदबाजी, लाजवाब गेंदबाजी, लाजमी गेंदबाजी का प्रदर्शन गेंदबाज की ओर से. निश्चित रूप से मेरे समाज में नहीं आ रहा है, क्योंकि रेनी क्रिकेट खेलने का अनुभव ज्यादातर गोवन खिलाड़ियों को होता है. शायद यहां पर एक गोवन खिलाड़ी को बल्लेबाजी मनोज का साथ देने के लिए जाना चाहिए था, क्योंकि एक जो कि स्कोर को, एक रन रेट जो है उसको बरकरार रखना चाहिए था, वही करना चाहिए था. शायद यहाँ पर वो ये सोचती कि मनोज नार्वेकर मैदान के ऊपर है और इनको शायद ज्यादातर खेलना है. लेकिन गेंदबाजी की तुषार मैं तारीफ करना चाहूंगा, बेहतरीन गेंदबाजी, लाजवाब गेंदबाजी, अंडर प्रेशर बॉलिंग अप टू द मार्क, राइट इन द एरिया विद द बॉलर, बैट्समैन कांट हिट हिम. ये देखिए, ये इस बार डायरेक्ट हिट करो, ये देखना है अंपायर का इशारा, नॉट आउट का. जी हाँ, बॉल लगा ही नहीं, हाथ लगा था. तारीफ करनी होगी तुषार बल्लेबाजों की, साथ ही साथ मैं गेंदबाज की, क्योंकि जब गेंद गिली हो जाती है और खास करके टेनिस बॉल की, वो हाथ में टिकती नहीं है, लेकिन उसके बाद इस तरह की गेंदबाजी और बल्लेबाजों को बांध कर रखना लाजवाब गेंदबाजी का प्रदर्शन. मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगा, क्योंकि अभी जो रनआउट अपील जो विकेट कीपर ने की थी, उनको खुद मालूम था कि उन्होंने गेंद हाथ में ले ही नहीं और सिर्फ खाली हाथ में ही विकेट को चटकाया था. ला आखिरी गेंद है इस ओवर की और सामना करेंगे अभी नौस्ते गेंद के ऊपर है मनोज नार्वेकर और टोटल स्कोर पहुंचा है 20 रन, यानी कि और 30 रनों की आवश्यकता इस ओवर के बाद. तीन ओवरों का खेल रहेगा शेष, 20 ओवर में 30 रन, 20 बॉल में 30 रन. अच्छी गेंद, इस बार खेला नो मैन्स लैंड में, गेंद वहां पर एक रन, दूसरे के लिए पलटे नहीं, क्योंकि भागने में भी दिक्कत, क्योंकि पैर नहीं टिकता वहां पर, और मुकम्मल होता हुआ यहां पर
दूसरा और दो ओवरों का खेल समाप्त 21 रन स्कोर बोर्ड के ऊपर। अभी बचे 18 गेंदे और 18 गेंदों में जीतने के लिए 29 रनों की है आवश्यकता। 18 गेंदे 29 रन 18 रिमेनिंग 29 रन टू विन। और मैं यहां पर आमंत्रित करता हूं हमारे स्टार कमेंटेटर चिराग मेहर को। धन्यवाद। And on the other hand, I request Nadeem to please join him. Hello. धन्यवाद द वॉइस ऑफ गोवा मिस्टर जय भोसले, बहुत बहुत धन्यवाद। और उनके साथ मैं तुषार को भी धन्यवाद देना चाहूंगा। अब मैच में बहुत कुछ होना बाकी है। 18 गेंदों में चाहिए 29 रन। मैच काफी अच्छी स्थितियों में, गेंदबाजों की तारीफ करें जितनी कम, और यहां पे जिस प्रकार से मैच चल रहा है बहुत ही बढ़िया मैच। लेकिन मुझे नहीं लगता आज 12 मैचेस होंगे, क्योंकि अभी भी बहुत सारे मैचेस होने बाकी है और कल के लिए बहुत कुछ बाकी रहेगा, क्योंकि आज बहुत सारी टीमें हैं जिन्होंने अपना पहला मुकाबला भी नहीं खेला है खास करके। तो देखना है 18 गेंदे और अब चाहिए 29 रन। गेंदबाज गेंदबाजी के लिए तैयार होते हुए, फिर से गेंदबाज दीप्तेश गेंदबाजी के लिए तैयार। राइट हम ओवर द विकेट सामने है अभिषेक चौधरी। पहली गेंद, ये पहली गेंद और नो बॉल। गेंद तो समझ में नहीं आई, जैसे हम कहते हैं कि पिच से पहली गेंद को लैंड किया, इसी कारण नो बॉल। और इसी के साथ स्कोर जा पहुंचा है, अब स्कोर पहुंचा 22 रन और अभी भी 18 गेंदे और 28 रनों की जरूरत। और हमारे साथी सुल्तान जग घूमिया तारे जैसा ना कोई, 18 गेंदों में 28 रन। औसत की बात की जाए तो 9 से ऊपर। और मुझे लगता है इस रेनी क्रिकेट टूर्नामेंट में हम हमेशा देखते हैं कि रबर बॉल से खेला जाने वाला ज़्यादा से ज़्यादा ये टूर्नामेंट, जब मुंबई की बात की जाती है और गोवा में आने के बाद हार्ड टेनिस बॉल, और बहुत ही मज़ा आ रहा है इस टूर्नामेंट में देख के। इस बीच अगली गेंद, इस बार ये गेंद खेलने की कोशिश अंपायर के पास देख रहे हुए हैं, लेकिन अंपायर पे दबाव नहीं बना सकते। डॉट बॉल, 17 गेंदे और अब चाहिए लगभग 28 रन। मैच काफी अच्छी स्थितियों में, दोनों टीमों के लिए बहुत सारी यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज है, देखना है किस प्रकार से मैच को आगे लेके जाएंगे। गेंदबाज फिर से तैयार, इस बार लाजवाब स्ट्रोक और ये 6 रन। अभिषेक चौधरी को खामोश रखना इतना आसान नहीं है, और ये 6 रन अब चाहिए 22 रन। अब जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता जाएगा दोनों डकआउट्स में जो चिंता का विषय बढ़ता जाएगा। अब तक का स्कोर हो चुका है 28। अंपायर से दरखास्त के प्लीज मैच को ज्यादा से ज्यादा वक्त ना ले प्लीज, बहुत सारे मैचेस आने बाकी है। हमारे ऑर्गेनाइजर्स प्लीज इन्हें बाहर निकालें, अब 22 रनों की अभी भी जरूरत। गेंदबाज फिर से तैयार होते हुए, राइट आर्म ओवर द विकेट गेंदबाजी करते हुए दीप्तेश और उनके सामने अभिषेक चौधरी। और यहाँ पे कुछ कठिनाई मैदान पे डिस्टर्बेंस मिलता हुआ, डिस्टर्बेंस को क्लियर करते हुए रोहन वर्सेटाइल खिलाड़ी है, अंपायर भी रह चुके हैं, सभी काम कर रहे हैं। और अभी भी लगभग इस मैच को जीतने के लिए 22 रनों की जरूरत, 22 रन्स रिक्वायर्ड टू विन द मैच। फिर से अगली गेंद, राइट अप ओवर द विकेट, इस बार अच्छी गेंद लेकिन पहला रन तेजी के साथ भागे, देखना है वहां पे फील्डर मौजूद है, एक ही रन मिलेगा। एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 29, 29 रन, अभी भी 21 रनों की जरूरत। बहुत ही अच्छा मैच यहां पे चलता है दोनों टीमें एमएलटी और यूवी रेंजर्स के बीच। गेंदबाज फिर से तैयार, नार्वेकर मनोज नार्वेकर बड़ा नाम, टू सिक्सर अब तक इस मैच में लगा चुके हैं। गेंदबाज फिर से तैयार, राइट हम ओवर द विकेट सामने बल्लेबाज तैयार होते हुए, और ये 6 रन लाजवाब स्ट्रोक, गेंद बल्ले पे आई और ये 6 रन। अब चाहिए सिर्फ और सिर्फ इस मैच को जीतने के लिए 15 रन। स्कोर बोर्ड की बात की जाए तो 35 रन हो चुके हैं, 15 रनों की जरूरत। और अब तक मैच देखा जाए तो मैच अच्छी स्थितियों में है। अभी भी मैं कहता हूं कि दोनों टीमों के लिए अभी भी 50-50 चांसेस। जब बारिश शुरू रहती है
तो गेंदबाज के लिए एडवांटेज रहता है कि जो पानी वहां पे है उस पानी पे अगर आप गेंदबाजी करोगे तो गेंद ज्यादा स्कीट होगी, और जब स्कीट होने वाली गेंदें बल्लेबाज के बल्ले पे आती नहीं है, ये उतना ही ट्रूथ। देखना है क्या गेंदबाज उसका आई यूज करेगा या फिर बल्लेबाज आसानी के साथ मैच को ले जाएगा। फिर से एमएलटी के गेंदबाज दीप्तेश टू मनोज नार्वेकर, ये गेंद पहले ही उन्होंने डिसाइड कर लिया था कि सिंगल को बटोरना है, एक रन के साथ स्कोर जा पहुंचा 36 रन, 14 रनों की अभी भी जरूरत, अभी भी अच्छा मैच चलता हुआ। जो दर्शक हमें यूट्यूब में लाइव देख रहे हैं उन सभी का फिर से तहे दिल से स्वागत, जो दर्शक यहाँ पे इस रेन में भी मैच का आनंद उठा रहे उनको भी धन्यवाद, क्योंकि आपके बिना मैच में कोई मजा नहीं है। और बहुत बहुत धन्यवाद टू कैमरामैन गौरव सावंत और हमारे टेनिस क्रिकेट डॉट इन के सीईओ संतोष जी नानेकर। इस बार अच्छी गेंद, लेकिन बड़ा स्ट्रोक होना चाहिए था, लेकिन एक ही मिलेगा। यहाँ पे डकआउट्स में बंटी पटेल की तरफ से कुछ आवाज है, लेकिन एक ही रन मिलेगा। ओवर यहाँ पे समाप्त होता हुआ, स्कोर जहाँ पहुंचा है अब तक का 37, यानी 12 गेंदों में अब चाहिए 13 रन, 12 गेंदे 13 रन और 12 गेंदों में 13 रन। और कमेंट्री बॉक्स में अब थोड़े से बदलाव करने चाहूंगा, क्योंकि मुझे स्टार कहा गया है इसीलिए स्टार कम कर दे, ऐसा कहा जाता है। तो 12 में 13 और नदीम जी के पास चलेंगे, जो गोवा द वॉइस ऑफ गोवा। नदीम जी प्लीज टेस्ट। थैंक यू चिराग, and UV Rangers are definitely fighting back with the support of Manoj Narvekar and Abhishek Chaudhary. So requesting the umpires to please speed up because we got a lot of matches to be played. More 5 matches to be played. So last 2 overs, so 13 runs almost run a ball is a requirement for UV Rangers against the MLT Sanklim. Nicely taken a wicket here and Chaudhary is out. So Bunty Patel is the next batsman in, followed by Pudko Punaji will be coming down the order. So things are looking quite easy here for UV Rangers against MLT Sanklim, but you can never underestimate MLT Sanklim. They can surprise any best team on the card for sure. So though good hitting from Manoj and good hitting from Chaudhary has brought things easy for UV Rangers, but still Agnello Fernandez is not complacent about this and applauds, cheers, ovation for Abhishek Chaudhary for his outstanding contribution. Manoj Narvekar is a big name and a lot of responsibility on his shoulder as well. He will be staying there and he will ensure that the team comes out winning. And that is the kind of reputation that he carries, Manoj Narvekar, one of the best batsmen on the Goan soil. It has to be Manoj Narvekar. Shot of a line delivery and swing of the bat, but no fielder close in. Sunny Kanekar though tried, but he was slightly away from the ball. And Sunny Kanekar got the best catch of the tournament to his credit. Such is his amazing contender and very quick on the field, Sunny Kanekar. Naunath Kamath trying his best. Nanu bowling in the right area, getting the length. Excellent. Not allowing and putting on the radar of the batsman.
Bunty Patel. He goes big time, and what a shot from Bunty Patel. It's a huge six from Bunty Patel. What a striker of the ball. Look at the eye and coordination. Good switch shot and good swing of the bat. The connection excellent from Bunty Patel, and the ball sailing miles in there for a big six. And what a hitter that he is, making things quite easy. 44 is the score, and just 6 runs, one big six is good enough for UV Rangers to bring victory in this game. Sandesh Thakur is happy. Samir Thakur is blushing. Punaji, man me laddu puta. And so is Deji. Watch Philip played for a single. Nanu's excellent delivery. That is a slow one for Bunty Patel. Excellent fielding as well, right in the hands of the wicketkeeper. So now 5 runs from here on, and Manoj Narvekar gains the striking position. Will he finish it off with a big six in style? Or can Nanu get this over tight? So the war is on. Next match is between Goa Police. The talented Goa Police will take on Banganim. Take care. This time the ball is racing away. Well fielded. Good footwork by Sitesh. Excellent work from Sitesh. Good commitment. But won't stop. 2 runs for Manoj Narvekar. So with these 2 runs, score moves up to 47. A little smile on the face of Ijaz Qureshi as well. A sign of a relief. Look at that. You can see his teeth smiling, because victory is very welcomed by the players. Though they have lost the very first match, but they are testing the victory against Yamilti Sanklim. Nanu to Mania. Straight to Gopal Gowns. Let me tell you something about Gopal Gowns. He is an amazing bowler. You test him at a tennis ball, you test him at leather ball. He is just a magical bowler and a spin attacker. And he's been given the job of the last over. 2 runs needed in the last over for UV Rangers for a win. It is also good to see Kedar Jadhav, Zambalikar. And this is the home ground of Punaji and Samir Thakur. Munna. Congratulations, UV Ranger, for a fantastic win against MLT Sanklim. So that's the result of this match. UV Rangers are finally registered their win in this tournament. Lalla Yadav is happy.